कलेक्ट्रेट में चल रही प्रदर्शनी में हमारे योग प्रशिक्षक रामकृपाल जी जल नीति का अभ्यास बताते हुए आप लोगों को तो जल नीति की प्रक्रिया कर रहे हैं हमारे योग प्रशिक्षक। अपने नेत्रों की ज्योति को बढ़ाने के लिए जल नीति बहुत ही सरलतम तरीके से कर रहे हैं। आप देख सकते हैं दाईं नासिका से जल को अंदर लेकर के बाईं नासिका से बाहर की तरफ निकालने का कार्य बहुत ही सहज तरीके से। आई होप आप लोगों को समझ में तो आ रहा होगा ना। आप लोग कर सकते हैं आराम से इसको और अपने आँखों की रोशनी को बढ़ा सकते हैं, अपनी आँखों को स्वस्थ रख सकते हैं। धन्यवाद। ओम।